एक पासे खेती कानूनों नूं लैके पंजाब दा हर जी जात पात धर्म अते राजनीति तो उत्ते उठ के दिल्ली विखे चल रहे किसानी संघर्ष दा हिस्सा बन रहा है ते इस संघर्ष दी संसार भर विच चिंता भी है ते हमदर्दी भी। दूजे पासे ज्ञानी तरसेम सिंह जी मोरावाली दी हुई एक वीडियो वायरल ते श्री गुरु रविदास साधु संप्रदाय सोसायटी रजिस्टर्ड पंजाब वालों इतराज़ किया जा रहा है। सब तो पहला आओ सुनाउने आ ये वायरल वीडियो। आ जाओ बेगमपुर के वासीओ आ जाओ, रविदास जी नूं प्यार कर दिओ, कबीर पंथी कबीर साहिब नूं प्यार, उदासी महापुरखो आ जाओ बेगमपुर के वासीओ आ जाओ, रविदास जी नूं प्यार कर दिओ, कबीर पंथी कबीर साहिब नूं प्यार, उदासी महापुरखो आ जाओ बेगमपुर के वासीओ आ जाओ, रविदास जी नूं प्यार कर दिओ, कबीर पंथी। इस वीडियो में वरती शब्दावली तो संत बाबा जसविंदर सिंह जी डेरा सचखंड डांडियां खजांची श्री गुरु रविदास साधु संप्रदाय सोसायटी रजिस्टर्ड पंजाब ने की कहा, आओ सुनाउंदे आ। जय गुरदेव धन गुरदेव एनके टीवी का बहुत बहुत धन्यवाद है श्री गुरदास साधु संप्रदाय सोसायटी रजिस्टर्ड पंजाब वालों, जिन्होंने साड़ी आवाज़ जी देश विदेश तक पहुँचाउणी है। ये मोदी सरकार जदों की ये दोबारा बनी है, इन्होंने पहला एससी एसटी एक्ट जिहड़ा आ उहनू 2018 दे विच बदलना चाहिया। साडी श्री गुरदास साधु संपदा सोसायटी जट पंजाब दे चेयरमैन संत बाबा महेंद्रपाल जी ने उस दिन भी सारे महापुरशां नूं नाल लै करके यही कहा सी वी सारे हुण इकट्ठे हो जाओ, जिहड़ा संविधान जिहड़ा साडा आ उह बदलिया जा रिहा है ते इन्हां ने नंबर वाइज जिहड़ा है सारिआं नूं नुकसान करना। फिर उन्हां ने उस समय भी जिहड़ा है ਆਪਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਆ ਗਏ ਉਹ ਨਾਲ ਚੱਲ ਪਏ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੁਰੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਢਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤੁਗਲਕਾਬਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮੰਦਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਢਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਐਸੇ ਅਗਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਜੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਡੇ ਸ਼ਿਵ ਦਾਸ ਸਾਧੂ ਸੰਪਦਾ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਲ ਕੀਤੀ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਬੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ, ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਔਰ 21 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲੱਖਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਧਰਨਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਕੁਝ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਰਾਮਲੀਲਾ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਖਮਿਆਜ਼ਾ ਭੁਗਤਣਾ ਪਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਡਰੀ ਹੋਈ ਸੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰਵਿਦਾਸ ਸਾਧੂ ਸੰਪਦਾ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਚਾਬੀ ਦਿੱਤੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਕਸ਼ਾ ਕੀ ਬਣਾਉਣਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਅਜੇ ਤੱਕ ਰਾਬਤਾ ਨਹੀਂ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰਾਜਨੀਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਐਸ ਸੀ ਐਸ ਟੀ ਐਕਟ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੋਏ ਤਾਂ ਹੋਰ ਗੱਲ ਛੱਡੋ, ਇਹ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਲਿਖਿਆ। ਮੈਂ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਗਿਆ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਏ ਕੱਲ੍ਹ, ਅਸੀਂ ਰਾਤੀ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਫੋਨ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਮਹਿੰਦਰਪਾਲ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਸੰਤ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਗਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਸੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਹੋਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਪਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਉਹ ਅਸਲ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਨੂ ਸਿਮਰਤੀ ਲਿਆਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਏਕੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਬੇਗਮਪੁਰਾ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਐਕਸੈਪਟ ਕੀਤਾ, ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ, ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੁਖੀ ਵੱਸਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਜੋ ਬੇਗਮਪੁਰਾ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਜਾਣ ਗਏ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਸਾਡੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਦੀ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਆਈ ਹੈ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ, 370 ਧਾਰਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਦਲੀ ਅਤੇ 35A ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਧਾਰਾ ਬਦਲੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵਧਾਈਆਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੀਤਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬਦਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਬਿਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 200 ਦਿਨ 250 ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ,
हूँ जो उन्होंने छड़िया गया हूँ बाहर आके सारी अपनी जी विथ्या दसते हैं। इस करके जोड़ा ये हूँ उन्होंने इन्होंने किसान वास्ते जोड़ा है वो एक्ट तैयार करता मजदूर की जी मेहनत करते हैं 8 घंटे जोड़ा मजदूर काम करता वो कि हड भन के मेहनत करता उन्होंने पता जोड़ा करता जोड़ा कुर्सियां बैठा उन्होंने 7 घंटे बद तो बद 8 घंटे एसिया च बैठे आ हीटर ला के बैठे आ वो जोड़ा है आराम की नौकरी करते हैं वो जोड़ा उन्होंने तनखाह भी लखा रुपया ने जोड़े मजदूर है उन्होंने तो जल्दी केंद्र सरकार बीजेपी सरकार आई है इन्हें तो पट्ठा ही बहाल दिता देश का। इस करके जोड़ा है 12 घंटे की उन्होंने जी है वो मजदूरी जी है 12 घंटे कन बे जोड़े आ 2 शिफ्टा हो दिन रात दियाँ ये बहुत मंदभागा है ये नरेंद्र मोदी का जिदा ज्यादा बैठा हूँ ये तो एक दैंत बन गया हनाख च दैंत आर मारिया पहलाद तराया ये गल हो गई है। तो साढ़े नाल श्री उदास साधु संपदा सैटी रजिस्टर पंजाब के चेयरमैन संत बाबा महेंद्रपाल जी डेरा सचखंड पांडवा संत बाबा हरिओम जी मालपुर डेरा संत बाबा मेला राम जी संत बाबा बेलादास जी डेरा सत साहिब नरूड़ साढ़े रणजीत पवार जी नगर तो अमेरिका सेना के प्रधान ने संत बाबा टहलनाथ जी डेरा संत बाबा पार्थनाथ जी नंगल खेड़े तो संत बाबा हाकमदास जी डेरा संधवा तो संत सजीत खेड़ा जी डेरा संत बाबा पूरनदास जी डेरा कालिया भगता जो साडा हैड ऑफिस है उतों महा पहुँचे ने हरिपाल पहुँचे ने संत बाबा आत्मादास जी डेरा अपरा तो बाबा बालकृष्ण जी वह भी डेरा सचखंड पांडवे तो भुपिंदर कुमार जी वह भी जड़े ने पहुँचे ने। इस करके सारे महापुरशों ने यह ऐतकी किया वे आप पहला फगवाड़े जलंधर जाइदा सी ऐतकी असी जो लुधियाने जोड़ा संगत जो दर्शन करने ने और जोड़ा है संगत जोड़ा है वो एक मुठ कर जी है योजना है वो साधु संपदा सोसायटी रजिस्टर पंजाब करती है। और देखो एक होर है साढ़े जड़े ने ज्ञानी तरसेम सिंह मोराली है राती मैं वीडियो देखी राती जो असी आए उन्होंने कहा रविदास महाराज भाईचारा आ जाओ बेगमपुरा के वासी आ जाओ जे तुसी गुरु रविदास महाराज कह के बाज मारो तो गुरु रविदास महाराज के बारस उस वेले चल पैणगे जिन्ना चिर थोड़े ये धौण दे विच कीला अड्डिया होया ना उन्ना चिर एका होण दी ये कोशिश नहीं करते कहिंदे जरूर ने भी आपां एक हैं। गुरु ग्रंथ साहिब महाराज ने जिहड़ा है कोई बोले राम राम कोई खुदा एक कीता है पर साढ़े जिहड़े वह भी सिख ने सिख हुंदे होए गुरु ग्रंथ साहिब महाराज के बराबरता की गल की है सत पुरख जे जानिया सतगुर तिसका नाउ गुरु रविदास गुरु कह के राजी नहीं। इस करके जोड़ा यह भी किला अड़िया होया ज्ञानी तरसेम सिंह विद्वान ने बहुत विद्वान ने उन्हों का सत्कार करते हैं और उन्होंने कैस्टा आ उन्होंने सुनते भी हाँ पर जदों उन्होंने राह से गल कही तो सानू बड़ा दुख लग्या तो मैं थोड़े NK TV वालों उन्होंने बेनती करना है तो गुरु ग्रंथ साहब के जिन्हें गुरु पुरशों की बाणी है जिन्हें भगतों की बाणी है जिन्हें भट्टा की बाणी है जो कह दिता बाणी गुरु गुरु है बाणी बिच बाणी अमर सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे तो बराबर बैठे ने बराबर उही बैठता है जिहड़ा बराबर दा दे लायक हुंदा है। गुरु बाबा फरीद महाराज उन्होंने 12वीं सदी च जन्म लिया बाबा सतगुरु नामदेव महाराज ने 13वीं सदी च जन्म लिया सतगुरु गुरदास महाराज ने 14वीं सदी च जन्म लिया सतगुरु गुरु नानक साहब महाराज ने 15वीं सदी के जोड़ा जन्म लिया किन्नी उम्र तो बड़े ने ते असी कौन होंगे ने गुरु साहब ने गुरु अर्जन देव महाराज सच्चे पातशाह ने उन्होंने बाणी के जो लिखा उद्दा लिखा बे बाणी श्री भगत रविदास जीओ श्री उन्होंने लाया जाता है जिदा आप सत्कार करते हैं अपने पिता का आप ना लें आप सरदार जी कहे जा श्री कहे साढ़े पिता का ना संत हरिदास है असं उन्होंने मोहरे संत लाने तो ज्ञानी तरसेम सिंह जो अपने पिता का ना लेगा जो मैं 7वीं पढ़ता हूँ सारे ज्ञानी मास्टर वो पढ़ाते होंगे सी साडे उन्होंने क्लास के खड़े किया कहते तेरा नाम की है बई वो ना दसते ने उन्हों तो बाद कहते तेरे पिता का ना की है तेरी मम्मी का की ना है जो ना लिया उन्होंने सारे के जिदा जिदा ना उन्होंने पिता के ना सरदार नहीं लाना जा श्री नहीं लाना उन्हें चपेड़ा मारनी वो सारे ने चपेड़ा बजिया। अच्छा सारे डरे से असी भी डरे से नाल 7वीं मैं पढ़ता सी खालसा सैकंडरी स्कूल वो मैं पढ़िया वो जो मैनू पूछया मैनू कहते तेरा ना की है मैं क्या जी जसविंदर सिंह कहते थोड़े पिता का ना की है मैं क्या संत बाबा हरिदास जी तो मैंने उन्हें कहा नहीं मैंने कहते भाई सारी क्लास के आ बच्चा आ जिन्हू पता है अपने पिता का ना कि लैना। इस करके साड़ी जोड़ा रोम रोम के
साढ़े पिछे भी गुरु रविदास महाराज सच्चे पातशाह जी का जन्म दिहाड़ा मनाया गया सी ते उत्थे भी जिहड़ा सी कई अखौती लोग जिहड़े ने वह जिहड़े जिथे जे उन्हां नूं साढ़े गुरु के नाल अलर्जी है वह साढ़े नाल ना आउण। असी गुरु कहना पसंद करते असी भगत सुन के राजी नहीं। इस करके ये बेनती है एन के टी वी माध्यम राही जिन्हें भी सिख जथेबंदियां जे अज आप एक नहीं होए तो फिर जरा कभी भी एक नहीं होना। तो इस करके सारिया भरावान बेनती है कि सारे रल मिल के आप जो इस मोर्चे किसान मजदूर मोर्चे जो जितना है। जय गुरदेव धन गुरदेव बोले सो नरपै श्री गुरुदास महाराज की बोले सो निहास बोले सो नरपै भगवान वाल्मीकि महाराज की जय। जय गुरुदेव धन गुरुदेव।